So terpenes are nothing but the compounds which are structurally very diverse, and there are very large number of compounds which are present, and they are all containing n number of C5 units. It will be having n number of C5 units will be combining together to form terpenes. These terpenes can be classified into different classes depending on how many C5 units are being added into it. These C5 units we call it as isoprene units or isopentene units. This isoprene compound is this is our isoprene compound, and when it polymerizes, we will be having this type of units will be present. Polyisoprene units will be having this 1, 2, 3, 4 and 5 carbons unit, and this will be either in the head to tail, that is majority of them are in head to tail, but some of them are in either head to head or tail to tail combinations will be there. Particularly in the formation of steroids, there will be one combination will be there, which will be head-to-head combination will be there, and that will be giving rise to a complete structure of steroids. The steroids ka jo hamara normal jo structure hota hai, we have a six-membered ring, another six-membered ring, and another six-membered ring fused to a five-membered ring. ये हमारा स्टेरॉइड का नॉर्मल स्ट्रक्चर होता है. ये स्ट्रक्चर हमको यहाँ से हेड टू हेड कॉम्बिनेशन के बाद में मिलता है. सो हेड टू हेड कॉम्बिनेशन विल बी देयर अमंग्स द डिफरेंट आइसोप्रीन यूनिट. एक जगह पे हेड टू हेड होगा, बाकी सब जगह पे हेड टू टेल कॉम्बिनेशन होगा, एंड दैट विल देन बी गिविंग राइज टू दिस स्टेरॉइड स्ट्रक्चर्स फ्रॉम द टर्पिन्स. बट नॉर्मली टर्पिन्स विल बी हैविंग मेजॉरिटी ऑफ देम एज हेड टू टेल स्ट्रक्चर. यहाँ पे ये हमारा हेड होता है in isoprene unit, and this will be our tail part. So head to tail will be the combinations will be generated into it, and we will have an elongated chain will be there. So depending on the number of isoprene units that are combining together, we can classify terpenes into many different types. Like one is homoterpene. Homoterpenes will be having a C5 unit only, which will be having one C5 unit only. As it is having one C5 unit, it will have two different types of compounds. One is a dimethyl allyl pyrophosphate, and second is isopentanyl pyrophosphate. These are the two examples of homoterpenes. So homoterpenes or hemiterpenes or homoterpenes we call, and sometimes we call it as hemiterpenes and sometimes as homoterpenes. So hemiterpenes will be having one C5 unit as a dimethyl allyl pyrophosphate or an IPP as an example for that. Then if there are two terpene units are present, then we call it as monoterpenes. These monoterpenes will have a 10 carbon unit. So there will be two C5 units will be combining together, and we have structures or examples for this as geraniol. This dimethyl allyl pyrophosphate, we have just seen the structure of it. Either an isoprene pyrophosphate will be something like this. And geraniol structure will be 1, 2, 3, 4, 5, 6. This is the structure of geraniol. Geraniol में यहाँ पर क्या है, we have this carbons will be 1, 2, 3, 4, and 5 carbons from one isoprene unit. The second isoprene unit will be having 1, 2, 3, 4, and 5 carbons. This is head of one
This is tail of the first one. This is head of the second one. So it is a head to tail combination between two isoprene units is possible here in geraniol. Similarly, we have if three isoprene units are combining, then we call this as a sesquiterpene. These sesquiterpenes are having C15 or 15 carbon atoms. Example for this is farnesol is an example, the simplest of the sesquiterpenes. This will be having 15 carbon atoms. So three isoprene units are there. This is one isoprene unit. This is another isoprene unit and the third isoprene unit with a terminal OH group. We have a double bond here, we have a double bond here and a double bond here. This will be farnesol with a 15 carbon atom. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, and 15 carbon atoms. And all of them, as we can see here, this is tail of the first one, this is the head of second, this is tail of second, and this is head of the third. So it is a head to tail combination is there. This is one isoprene unit, this is second isoprene unit, and this is third isoprene unit. We have three isoprene units are being added over here. So we get 15 carbon compound sesquiterpenes. Then we have diterpenes. Diterpenes are 20 carbon compounds. Example of this is geraniol. Simplest of the example is geraniol, and this will be combining two geranyl compounds. So it is easier to move from one to another units. That is from hemiterpene we had one isoprene unit. In geraniol or monoterpene we had two isoprene units added in a head to tail combination. In sesquiterpenes we had a third unit coming together. And in diterpene, we will have a fourth unit coming together. Similarly, the further ones will have each one isoprene unit will be added over here. Or nomenclature bhi ethi hai. So monoterpene ka jo hai, wo geraniol, sesquiterpene ka farnesol. Uske baad mein aage aapke jaise badhenge, us hisab se aapka naam bhi change hoga. Jaise C20 hai diterpene, so do geraniol compounds ko combine karte hain. So we call this as a geraniol geraniol. So the structure of this will be, this is one, this is second, third and fourth. यहाँ पर आपको एक और मेथड है, जैसे हमने एसिटेट पाथवे में हमने किया था कि मेवलोनेट कितने ग्रुप ऐड हो रहे हैं, उतने हमारे पास जो पॉलीकीटाइड्स होंगे, बीटा कीटो पॉलीकीटाइड्स जो हम बना रहे थे उसमें नंबर ऑफ कार्बोनिल्स हम देखते थे कि नंबर ऑफ कार्बोनिल ग्रुप कितने, उतने नंबर ऑफ एसिटेट एंड मेलोनिल कोएज ऐड हुए. यहाँ पर हम कैसे फाइंड आउट करेंगे कि जितने ये ऊपर के जो यहाँ पर है जिस मिथिल ग्रुप जो है हमारे, वो जितने नंबर ऑफ मिथिल ग्रुप ऊपर की तरफ से पॉइंटेड है उतने नंबर ऑफ आइसोप्रीन यूनिट ऐड. जैसे यहाँ पे फार्नीसॉल में है, फार्नीसॉल में ये तीन ग्रुप्स आए हुए हैं, तो तीन आइसोप्रीन यूनिट्स आए हैं. जेरानियल जेरानियोल में C20 है, सो चार हमको आइसोप्रीन यूनिट्स निकालने पड़ेंगे. तो 1, 2, 3 and 4 और इनको ड्रॉ करने के लिए हमारे पास एक होता है, ये जो मिथिल ग्रुप आप ऊपर की तरफ का निकालते हो उसके बाद में तीन कार्बन का चेन निकालते हैं, फिर वापस से एक कार्बन ऊपर की तरफ, देन अगेन तीन कार्बन का चेन, फिर एक कार्बन ऊपर की तरफ.
तो दो कार्बन ऊपर की तरफ में जो होते हैं उन दोनों के बीच में एक तीन कार्बन का चेन आता है. सो दिस बिकम्स ए इजियर वे. और जहां कहीं भी ऊपर की तरफ में आप निकालते हो उसके बाजू वाले कार्बन पे एक डबल बॉन्ड आता है. यहाँ पे हमने जो ऊपर की तरफ में एक मिथिल ग्रुप ऐड किया उसके बाजू में एक डबल बॉन्ड ऐड करना है. मिथिल ग्रुप एंड देन अ डबल बॉन्ड, मिथिल ग्रुप एंड अ डबल बॉन्ड. सो इट बिकम्स इजियर फॉर अस टू ड्रॉ दीज स्ट्रक्चर्स. लेकिन इसके बाहर वाले जो स्ट्रक्चर्स आएंगे अंदर में वो थोड़े से इनके कॉम्बिनेशन होंगे. तो दीज आर वन वेरी इजी स्ट्रक्चर्स. दिस इज फॉर डाइटर्फिन. देन वी हैव अ 25 कार्बन का जो होगा दैट वी कॉल इट एज अ सेस्टर टर्फिन. सेस्टर टर्फिन्स आर हैविंग 25 कार्बन एटम्स. सो 5 आइसोप्रीन यूनिट्स आर देयर एंड एज इट इज 25 कार्बन एटम्स वी कैन combine together a farnesol or a geraniol. Geraniol or farnesol. Geraniol में 10 carbon atoms हैं और farnesol में 15 carbon atoms हैं. So 10 और 15 मिला करके हमारे 25 फ्यूटर हो जाए. तो यहाँ पे इसका nomenclature क्या होगा? We will have a smaller one first, that is geraniol. Second one is a bigger one, so geraniol farnesol. This will be the नेम ऑफ सेस्टर टर्फीन. सेस्टर टर्फीन का ये एक एग्जाम्पल हुआ. देर आर लॉट ऑफ डिफरेंट सेस्टर टर्फीन. वी कैन जनरेट इट फ्रॉम दिस जेरानियल जेरानियल फार्मिसोल. वो हम सेस्टर टर्फीन हम नहीं देखेंगे. वी विल सी सेस्क्यू टर्फीन एंड मोनो टर्फीन. दिस टू वी विल सी इन लिटिल बिट डिटेल. सो यहाँ पे जेरानियल जेरान फार्मिसोल का फिर से स्ट्रक्चर अगर निकालना है तो वी नीड 25 कार्बन है तो 5 आइसोप्रोपाइल यूनिट्स आएंगे. तो पहला हमको निकालना है दिस वन. देन तीन कार्बन का चेन 1, 2 and 3. उसके बाद में वापस एक कार्बन एंड मिथिल ग्रुप. अगेन तीन कार्बन का चेन देन एक कार्बन एंड मिथिल ग्रुप. अगेन तीन कार्बन का चेन एक कार्बन एंड मिथिल ग्रुप. वी हैव ड्रॉन 4 और फिफ्थ वन एक और हमें निकालना है एंड देन OH. और यहां पर डबल बॉन्ड डाल दो. दिस विल बी गिविंग अ जेरानिल फार्मिसोल व्हिच विल बी हैविंग 25 कार्बन एटम्स. सो दिस बिकम्स इजीयर वे फॉर सिंथेसाइजिंग एंड ड्रॉइंग स्ट्रक्चर्स ऑफ टर्फीन्स. सो दिस इज हाउ वी कैन ड्रॉ द स्ट्रक्चर्स ऑफ टर्फीन्स. दिस इज सिस्टर टर्फीन्स. देन वी हैव द ट्राई टर्फीन्स having 30 carbon atoms. So 30 carbon atoms will be having farnesyl farnesol. Each farnesol will be having 15 carbon atoms. So two farnesyl compounds coming together will be having 15 plus 15, so it will be a 30 carbon compound can be generated. 30 carbon triterpene can be generated. Iska structure nikalne ki zarurat nahi hai. So that we can easily no need to write the structure of triterpenes. So this is triterpene. Similarly, we have a tetraterpene. Inka sirf naam yaad rakho, that will be good enough. Tetraterpene mein compound ka naam bhi yaad rakhne ki zarurat nahi hai. Sirf aapko yaad rakhna hai tetraterpene mein 40 carbon atom. So it will be having total of 8 isoprene units will be combined. We will have 8 isoprene units will be combining together to form this tetraterpenes. यहाँ पे monoterpene means 10 carbon, diterpene means 20 carbon, triterpene means 30 carbon, four tetraterpene means 40 carbon. इनके बीच वाले जो odd number of isoprene units होते हैं, जैसे एक isoprene unit है तो hemiterpene, अगर तीन isoprene unit है means odd number of isoprene units, sesquiterpene 15 carbon का, 5 आइसोप्रीन यूनिट में 25 कार्बन का कंपाउंड सेस्क्यूटर. सो इट विल बी मोनो देन डाई ट्राई एंड टेट्रा और इन बिटवीन हेमी सेस्क्यू एंड सेस्टर टर्फीन. आपको सिर्फ नाम याद रखने हैं अप टू ट्राई टर्फीन तक का याद रहता है तो इट इज वेरी गुड. स्ट्रक्चर्स आपको सेस्क्यू टर्फीन सेस्टर टर्फीन तक का जस्ट एक बार ड्रॉ करने की प्रैक्टिस कर लो. इट इज इजियर वे टू ड्रॉ द स्ट्रक्चर्स ऑफ दिस. एक का आ गया तो आगे सारे आराम से आ जाएंगे, इसमें प्रॉब्लम्स नहीं आएंगे. तो दिस इज वन वे ऑफ दिस क्लासिफिकेशन ऑफ दिस टर्पीन्स.
यहाँ पर जो सर हमने जो अभी तक एग्जांपल्स देखे हैं टर्पीन्स के, दिस टर्पीन्स के जो एग्जांपल्स हैं दिस आर सिंपल एग्जांपल्स दैट वी हैव सीन, बट मेजॉरिटी ऑफ दिस टर्पीन्स आर नॉट सो सिंपल। जो स्ट्रेट चेन में जहाँ पर हम रिकग्नाइज कर सकते हैं वेरी इजीली कि हेड टू टेल में आइसोक्रीन यूनिट्स ऐड हुए हैं एंड इट इज अ वन सिंगल चेन इज देयर, सो ऐसा बहुत ही कम एग्जाम्पल्स मिलते हैं, हार्डली फ्यू एग्जाम्पल्स आर देयर which we can count it on our fingers. Lekin generally this is terpenes are being thousands of terpenes are there. So thousands and tens of thousands of terpenes are there. So they will be all combining together to form more complex structures. There are further structures where we can recognize that there is a head to tail or tail to tail combination of isoprene units are there. There are few structures which are simple enough जिसमें कि हम isoprene units को recognize कर सकते हैं. For example, of those we can have it as geraniol, farnesols or menthol and bisabolol. Menthol is coming from geraniol. It's a monoterpene. Similarly, we can have pinene. Which is also a monoterpene. We have camphor. These are monoterpenes examples. जो हम camphor हम जो अभी काफी सारे इसमें ads में आता भी है, camphor जलाओ तो शायद से corona या virus भाग जाते हैं, immunity system बढ़ता है. It is there. Sometimes it is good for बाकी के जो मच्छर वगैरह जो रहते हैं वो भाग जाते हैं वहाँ से. लेकिन ये जो camphor होता है ये camphor is nothing but a monoterpene. It is combining two isoprene units into a head to tail, और उसके बाद में उसका modification होता है जिसकी वजह से हमें ये camphor मिलता है. Pinene, alpha pinene and say beta pinene जो आपने structures निकाले हैं आपके BSc में भी और MSc में भी, तो ये सारे these are nothing but monoterpenes. Menthol जो सलमान खान की एक ad आती थी आती थी ना चॉकलेट का एक रहता था कि इसमें समथिंग वाज देयर कि क्या है इसमें ये नहीं पूछना, डोंट रिमेम्बर एग्जैक्टली वो कौन सा था चॉकलेट, बट उसमें वो एक ऐड आती थी सेंटर फ्रेश में एक आता था, तो वहां पर भी होता है जो कूलिंग एजेंट जो होता है सेंटर फ्रेश में वो, या फिर अगर आपने देखा होगा हेड एंड शोल्डर शैम्पू आता है या दूसरा कोई भी शैम्पू होते हैं, कुछ शैम्पूज होते हैं जिनको अगर आप लगाते हो अपने बालों में तो कूलिंग सेंसेशन आती है, थोड़ा सा थोड़ी देर के लिए वो कूल हो जाता है. तो ये जो कंपाउंड होते हैं इसमें जो कूलिंग इफेक्ट जो आता है, ये कूलिंग इफेक्ट किसके लिए वजह से आता है, इट इज बिकॉज ऑफ दिस मेंथॉल. मेंथॉल गिव्स यू कूलिंग इफेक्ट, जो अगर आपके सर पे लगाते हो आप तो एकदम कूल हो जाता है. या सिमिलरली अगर आप चॉकलेट्स वगैरह में भी लेते हो तो वो आपके गले में यहाँ पे कूलिंग सेंसेशन देता है, एक फील गुड फैक्टर देयर. लेकिन ये मेंथॉल्स आर गिविंग कूलिंग फैक्टर देयर, सो दिस आर आल्सो नथिंग बट मोनोटर्पीन्स. लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्बिनेशन हमको करना पड़ रहा है, थोड़ा कॉम्प्लेक्स रिएक्शंस होते हैं और जिसके बाद में ये स्ट्रक्चर्स बनते हैं. डायरेक्टली हम रिकग्नाइज नहीं कर सकते हैं ये मेंथॉल मोनोटर्पीन होगा या पाइनिन या कैम्फर मोनोटर्पीन से आए हुए, बिकॉज इनके स्ट्रक्चर्स ऐसे हैं कि जिसमें हम आइसोप्रीन यूनिट्स रिकग्नाइज करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है. लेकिन अगर आप एक्सपर्ट हो तो आप वहाँ से रिकग्नाइज कर सकते हो कि ये आइसोप्रीन यूनिट्स है, ये पर्टिकुलर पार्ट एक आइसोप्रीन यूनिट का है और ये दूसरा आइसोप्रीन यूनिट है, दे आर कंबाइनिंग टूगेदर टू फॉर्म दिस मोनोटर्पीन. लेकिन इसके अलावा भी दिस इज फॉर मोनोटर्पीन, वैसे ही एक होता है बिसाबोलिन फॉर सेस्क्यू टर्पीन. बिसाबोलिन फार्मिसॉल से हम कंबाइन करके फार्मिसॉल का रिएक्शन करके हमें ये बिसाबोलिन मिलता है. यहाँ पर भी हम अगर एक्सपर्ट है तो हम रिकग्नाइज कर सकते हैं कि आइसोप्रीन यूनिट्स कौन से आइसोप्रीन यूनिट्स है और कहाँ कहाँ पर किस तरह से ज्वाइन हुए हैं. लेकिन इसके अलावा भी काफ़ी सारे दूसरे मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि बहुत मुश्किल होता है जिसमें कि हमें फाइंड आउट करना है कि दीज आर कमिंग फ्रॉम terpenes or these are terpenoids. Like for example, we have steroids. Steroids are also nothing but terpenoids.
लेकिन इसमें मॉडिफिकेशन बहुत सारे होते हैं और उसके बाद में लॉस ऑफ कार्बन एटम्स भी हो जाता है, जिसकी वजह से फाइंड आउट करना डिफिकल्ट होता है कि दिस इज कमिंग फ्रॉम टर्फीन। स्टेरॉइड्स आर जनरली ट्राई टर्फीन, 30 कार्बन एटम्स, इसमें से 3 कार्बन लॉस होते हैं और 27 कार्बन बचते हैं, और वो 27 कार्बन का आपको स्टेरॉइड्स, डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्टेरॉइड्स मिलते हैं। सिमिलरली वी हैव एन वेरी ओल्ड मेडिसिन आर्टेमिसिनिन। ये एंटी मलेरियल मेडिसिन था जो कि चाइना में बना था अराउंड 3000 ईयर्स बैक दे वर यूजिंग दिस आर्टेमिसिया प्लांट्स जो होता है उसके एक्सट्रैक्ट्स यूज करके मलेरिया को क्योर करते थे। मलेरिया या हाई फीवर जो होते थे उनको क्योर करते थे फ्रॉम द एक्सट्रैक्ट्स ऑफ आर्टेमिसिया प्लांट। बाद में जैसे साइंस बढ़ा वैसे हमें पता चला कि वो आर्टेमिसिया प्लांट्स में से आर्टेमिसिनिन इज द कंपाउंड विच इज एक्टिव एज ए एंटी मलेरियल एजेंट और एक्टिव एज ए एंटी पायरेटिक एजेंट। तो टेम्परेचर रिड्यूस करने में ये काफी काम में आता है और ये क्योर करता है बहुत सारे फीवर्स को भी क्योर करता है। बट दिस इज कमिंग फ्रॉम ए टर्फीन। बट इसका स्ट्रक्चर अगर आप देखोगे तो इट विल बी वेरी कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर और इसमें निकालना बहुत मुश्किल होगा कि ये टर्फीन्स में से ही आता है। लेकिन वी विल नॉट बी सीइंग दिस आर्टेमिसिनिन, इट इज अ कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर, हम यहाँ पर नहीं देखेंगे। लेकिन कहने का ये है कि यहाँ पर देर आर सिंपल कंपाउंड्स लाइक जेरानियल फार्मिसॉल, जेरानियोल एंड फार्मिसॉल, देयर हेड टू टेल कॉम्बिनेशंस कैन बी इजीली रिकॉग्नाइज्ड। देन देर आर सर्टेन कंपाउंड्स व्हिच नीड लिटिल एक्सपर्टीज लाइक मेंथॉल, पाइनिन, कैम्फर और मिसाबुलिन, जहाँ पर हम स्टिल वी कैन फाइंड आउट द आइसोप्रीन यूनिट। And there are lot of different, many compounds are there, which are very difficult to find out the origin of them from the terpenes. These are some artemisinins or steroids and many other different types of compounds are